सत श्री अकाल सारिआं नूं। अज असी अपने यूट्यूब चैनल पंजाब सक्सैस मंत्रा डिस्कस करन जा रहे हैं प्रीएम्बल दे बारे, दैट इज अंडर द हेडिंग्स ऑफ वन कॉन्सेप्ट दे। द एंटायर पर्पस ऑफ दिस सीरीज इज दैट वी पिक अप वन क्वेश्चन फ्रॉम द प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑफ यूपीसीएस एंड आस्क यू एंड एक्सप्लेन द बेसिक आइडिया बिहाइंड दैट एंड देन आस्क यू द क्वेश्चन विद रिस्पेक्ट टू दैट पर्टिकुलर टॉपिक। सो इन टुडेज लेक्चर व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस इज दैट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द आइडिया ऑफ प्रीएम्बल। So now, what is this understanding of the preamble? Preamble basically can be considered to be the introduction to the constitution. कि जो हमारा संविधान होता है उस संविधान का जो बेसिक इंट्रोडक्शन होती है, उस संविधान का जो बेसिक आइडिया है वो प्रीएम्बल में एक्सप्लेन है, राइट? जब भी हम किसी नई चीज को समझते हैं, किसी नई चीज को पढ़ते हैं, तो पहले उसका बेसिस क्या है, उसका अंडरस्टैंडिंग क्या है, या उसका बैकग्राउंड क्या है, उसके पीछे फिलॉसफी क्या है, हमें वो समझने की जरूरत होती है। तो जो फिलॉसफी है, जो बैकग्राउंड है, जो अंडरस्टैंडिंग है, वो प्रीएम्बल है। हमारे संविधान की पूरी अंडरस्टैंडिंग, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पूरा आइडिया जो है ना, वो प्रीएम्बल में दिया हुआ है। द एंटायर फिलॉसफी in the constitution, the entire philosophy behind the constitution is given with respect to or given in the preamble. This idea of preamble was introduced in the constituent assembly under the guide or under the name of objective resolution. So this objective resolution was introduced by Pandit Nehru in the constituent assembly, in the constituent assembly firstly on this date of 13th December 1946, right? On January 13, 1946, objective resolution was introduced in the Constituent Assembly and it was passed by the Constituent Assembly on 22nd January 1947. So when this was done, then the entire process of writing the Constitution started or began. So this beginning of this idea, the beginning of the Constituent Assembly, the beginning of writing of the Constitution was done with this idea of objective resolution. Now when the entire Constitution was written, so in this entire Constitution, the preamble signifies that what exactly our constitution wants to achieve or our state wants to achieve. The vision, the minds of the constitution makers is reflected in this understanding of the preamble. So, ये जो preamble चीज है, जो preamble का idea है, ये preamble का basic idea पांच हमारे state के, हमारे polity के characteristics को explain करता है और साथ ही साथ बताता है कि चार कौन से ऐसे objectives हैं जो ये state achieve करना चाहती है, राइट? तो प्रीएम्बल जो है वो हमारे पॉलिटी में, हमारे देश में बेसिक से एडजेक्टिव्स बताता है कि हमारे देश, हमारी पॉलिटी के साथ एडजेक्टिव्स क्या जुड़ते हैं। सो व्हेन वी टॉक अबाउट दीज एडजेक्टिव्स, देयर आर फाइव ऑब्जेक्टिव्स व्हिच आर रिलेटेड टू द प्रीएम्बल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। द आइडिया इज सॉवरन, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, राइट? दैट सॉवरन, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ इंडिया, what it wants to achieve, the secular socialist democratic republic of India wants to achieve justice, liberty, equality and fraternity. To ye jo idea hai preamble ka, this explanation or this understanding of preamble explains that there are five characteristics of the Indian constitution which wants to achieve for a state or for the society: the understanding of justice, the understanding of liberty, the understanding of equality and the understanding of fraternity. Now when we go in depth, that what do we understand by the idea of sovereignty? Now sovereignty basically means this understanding where the country is free with respect to its external relations or external conduct and internal decision making. कि हमारा रिलेशनशिप किस कंट्री के साथ कैसा होगा वो हम खुद डिसाइड कर रहे हैं, हमें कोई गाइड नहीं कर रहा, हम किसी की बात नहीं मान रहे, हमारी अपनी मर्जी है, राइट? इट इज आर ओन विश, आर ओन डिजायर और आर ओन इंटरेस्ट कि हमारा रिलेशन किस फॉरेन कंट्री के साथ कैसा है, पहली चीज। दूसरी चीज, जब हम बात कर रहे हैं इंटरनल डिसीजन मेकिंग की, सो इन दिस इंटरनल डिसीजन मेकिंग व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट इज दैट हाउ वी वॉन्ट टू work within our own geographical and political boundaries, within our own geographical and political boundaries. For example, कि अगर हम external conduct की बात कर रहे हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि यार हमारा जो relationship है USA के साथ, रशिया के साथ, ईरान के साथ, सऊदी अरब से, तो कैसा होगा हम decide करेंगे, हम बाकी countries के basis के ऊपर उसकी बात नहीं कर रहे हैं। दूसरी चीज, internal decision making, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने आर्टिकल 370 में थोड़े बहुत चेंजेस करे इन 2019, चाइना ने ऑब्जेक्ट किया, पाकिस्तान ने ऑब्जेक्ट किया, हम दबे किसी से, हम नहीं दबे, रीजन क्योंकि हम सॉवरन कंट्री है। सो द आइडिया बिहाइंड सॉवरनिटी इज दैट कि अर्लियर वी वर अंडर द ब्रिटिशर्स, सो वी सेड कि यार ब्रिटिशर्स से हम निकल के अब इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग की बात कर रहे हैं, दैट इज व्हाट इज द आइडिया ऑफ सॉवरनिटी, राइट? देन इन द प्रीएम्बल कम्स द वर्ड सोशलिस्ट। नाउ दिस वर्ड सोशलिस्ट, राइट, दिस वॉज नॉट इंक्लूडेड इन द ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन, दिस वॉज एडेड टू आर कॉन्स्टिट्यूशन बाय 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976।
by 42nd Constitution Amendment Act 1976. अभी जो 42nd Constitution Amendment Act 1976 से ये वर्ड सोशलिस्ट ऐड करता है, सोशलिस्ट के पीछे अंडरस्टैंडिंग क्या होती है कि सोशलिस्ट के पीछे जो आइडिया है, दिस बेसिकली टॉक्स अबाउट इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, राइट, दिस बेसिकली टॉक्स अबाउट इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, की जो हमारे रिसोर्सेज हैं देश में, उन रिसोर्सेज की इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार हो सकती है, उन रिसोर्सेज को हम यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं, कि ऐसा नहीं होना चाहिए दैट द रिसोर्सेज आर जस्ट देयर फॉर फ्यू, ऐसा नहीं होना चाहिए दैट द रिसोर्सेज आर देयर फॉर द पीपल जो अफोर्ड करते नहीं, इररिस्पेक्टिव ऑफ द सोशल, इररिस्पेक्टिव ऑफ इकोनॉमिक कंडीशंस, द रिसोर्सेज इन इंडिया हैव टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड इक्विटेबली within everyone. That basically ensures that the state will work for the welfare of all rather than the welfare of few. So the idea behind the understanding of socialist is ki logon ko ye batana ki jo hamara desh hai, hamari polity hai, this basically is working for the welfare of all rather than the welfare of few. The third understanding is the idea of secular. Now this secular word was also added by the 42nd Constitution Amendment Act 1976. Now, what do we understand by this idea of secularism? The secularism or the understanding of secularism basically is that ki when we say ki yaar state has no religion, right? Ye ek concept of secularism ka. India mein bhi state has no religion. But there is also another understanding of secularism within India or the Indian concept of secularism, which basically maintains or which basically establishes that all religions can exist equally. All religions can exist at a time where there is a cooperation, that is Sarvadharam Sambhav. And moreover, everyone, every individual has a right to practice the religion of their own choice. Right? So secularism basically define karta hai, explain karta hai ki jo hamara state hai, us state ka koi religion nahi hai. State kisi religion ko promote nahi kar sakta. Right? If the state has to work for religion, the state has to work for every religion. स्टेट ये नहीं कह सकता कि विल जस्ट वर्क फॉर एक्स रिलीजन नॉट फॉर वाई रिलीजन एंड विद रिस्पेक्ट टू द इंडिविजुअल्स एवरी इंडिविजुअल हैज द राइट टू वर्क और एवरी इंडिविजुअल हैज द राइट टू चूज दैट इज टू चूज टू प्रोफेस टू प्रैक्टिस एंड टू प्रोपोगेट द रिलीजन ऑफ देयर ओन चॉइस एंड नो वन दैट मीन्स नो वन कैन स्टॉप द रिलीजन इंडिविजुअल फ्रॉम चूजिंग प्रैक्टिसिंग प्रोफेसिंग एंड प्रोपोगेटिंग द रिलीजन ऑफ देयर ओन चॉइस कोई नहीं स्टेट इंडिविजुअल हो सकता ना ही स्टेट ना ही स्टेट अब ये दोनों शब्द जो हैं ये दोनों ऐड किए गए थे 42nd अमेंडमेंट एक्ट 1976 में अब इनके ऊपर काफी बार सवाल भी उठा है कि वेदर दीज वर्ड शुड कंटिन्यू टू एग्जिस्ट और नॉट राइट कि वेदर सोशलिज्म वाज इंक्लूडेड बाय 42nd अमेंडमेंट एक्ट या उससे पहले भी हमारा संविधान सोशलिस्ट था वेदर सेकुलरिज्म वाज इंट्रोड्यूस्ड इन 42nd अमेंडमेंट एक्ट या उससे पहले भी हमारा संविधान सेकुलर था तो जब ये मुद्दे कोर्ट में गए तो कोर्ट कहता कि वर्ड ऐड करने से पहले भी हमारा संविधान सोशलिस्ट था हमारा संविधान सेकुलर था राइट जैसे एग्जांपल्स हैं आर्टिकल 39 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एक्सप्लेन्स दिस अंडरस्टैंडिंग ऑफ सोशलिज्म आर्टिकल 25 टू 28 व्हिच इज अ फंडामेंटल राइट एक्सप्लेन्स दिस आइडिया ऑफ सेकुलरिज्म सो विदाउट इवन मेंशनिंग द वर्ड्स आवर कॉन्स्टिट्यूशन वाज स्टिल सोशलिस्ट और हैड अ टिल्ट टुवर्ड्स सोशलिज्म एंड इट वाज स्टिल सेकुलर राइट दैट इज व्हाट इज द अंडरस्टैंडिंग ऑफ दीज थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स और दीज थ्री फीचर्स और दीज थ्री एडजेक्टिव्स ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन The fourth understanding is the idea of democratic. So when we talk about this idea of democratic, what do we understand with this democracy or the idea of democratic? Iska matlab kya hai? Ki yaar, kis tarha se the government is elected by the people and even the power is with the people. Theek hai na? Ki power holder jo hai na, wo people hai. Power holders are the people. Right? Because the first line of our constitution, it explains that we the people of India, that means the source of authority is the people. तो वो लोग ही पावर होल्डर हैं, वो लोग ही सरकारें बना रहे हैं, सरकार अपनी मर्जी से नहीं बन रही है, लोग ही सरकार बना रहे हैं, लोग ही पावर होल्डर हैं, लोग ही सरकार बना रहे हैं, लोग ही पावर होल्डर हैं या और कोई पावर होल्डर नहीं है. That is what is the understanding of democratic. And the form of government is also democratic. Right? That means in India, there is a democratic form of government, which is a parliamentary democracy. ठीक है ना कि लेजिस्लेचर के पास पावर है कहां से आई लोगों से क्यों क्योंकि लोगों ने चुना और अल्टीमेटली पावर किसके पास है लोगों के पास वो प्रीएम्बल की पहली लाइन ही बता देती है दूसरी चीज क्या है रिपब्लिक नाउ व्हाट डू वी अंडरस्टैंड दिस आइडिया ऑफ रिपब्लिक रिपब्लिक का मतलब है दैट द हेड ऑफ स्टेट इज इलेक्टेड कि जैसे यूके है ब्रिटेन है दैट इज नॉट रिपब्लिक
Why Britain is not republic? Because the head of the state is belongs to the royal family. वो hereditary है. India में ऐसा नहीं है. India में जो राष्ट्रपति है, जो president है, वो elected individual है. Right? ऐसा नहीं है कि an individual belonging to a particular family or the individual belonging to a particular, you know, lineage will become the head of the state. No. In India, what do we have is that any individual can become the head of the state, that is the president. This idea of republic was borrowed by India from French Republic, where there is that the head of the state is elected. तो ये जो पांच characteristics हैं, ये पांच characteristics basically explain क्या करते हैं कि हमारा state या हमारे society का pattern क्या होगा, right? या हमारी society या हमारा state होगा क्या, उसके characteristics क्या होंगे, और ऐसे पांच characteristic वाली state achieve क्या करना चाहती है, जो कि उसके goals हैं, जो कि उसके objectives हैं, और वो objectives क्या हैं? Justice, liberty, equality and fraternity. Now, when we talk about this idea of justice, what do we say? That the justice basically social, economic and political. That irrespective of the social condition, irrespective of the social status, that is, there cannot be any discrimination on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth. Irrespective of any social position, irrespective of any social inhibition or irrespective of any economic inhibition, ki koi bhi aisa nahi hai ki Mukesh Ambani ke liye, daily wager ke liye, sabke liye law same hoga. So the state has to be just irrespective of the social and economic conditions of the individual. Kyunki yahan pe jo justice ki baat ho rahi hai, ye justice ki baat state ke perspective se ho rahi hai, ki the state has to be just, the state has to be fair in the treatment, right? The state has to be fair in the treatment and the interest of the individual. कि अगर irrespective of the social condition, irrespective of the economic condition, state को सबके interest को बराबर manage करना है. स्टेट को सबके इंटरेस्ट को बराबर मैनेज करना है. दैट इज व्हाट इज द अंडरस्टैंडिंग ऑफ जस्टिस. राइट, देन वी टॉक अबाउट द आइडिया ऑफ लिबर्टी. सो व्हेन वी टॉक अबाउट द आइडिया ऑफ लिबर्टी, लिबर्टी बेसिकली इज ऑफ एक्सप्रेशन, इज ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच, एक्सप्रेशन, थॉट, वर्शिप, बिलीफ, ये सारी लिबर्टीज की बात की जा रही है. राइट, नाउ व्हेन द स्टेट इज जस्ट, when the state is just on social, economic and political spectrum, then it will ensure or try to ensure liberty for all. It will try to ensure liberty for all, that everyone is able to enjoy their rights. Ki for example, agar ek aadmi hai, usko state, uska justice, state usko right de raha hai ki ek x ko freedom of speech and expression mil rahi hai, x ko freedom of religion mil raha hai, to y ko freedom of religion kyun na mile. तो अगर स्टेट एक्स का फ्रीडम ऑफ रिलीजन प्रोटेक्ट कर रही है, वाई का नहीं कर पा रही है, तो स्टेट जस्ट नहीं है. राइट, एक्स का फ्रीडम ऑफ रिलीजन प्रोटेक्ट हो रहा है, एक्स का फ्रीडम ऑफ प्रैक्टिस ऑफ रिलीजन प्रोटेक्ट हो रहा है, वाई का नहीं हो रहा, तो स्टेट जस्ट नहीं है. तो स्टेट जस्ट नहीं है. तो जस्ट स्टेट हैज टू एंश्योर दैट एवरी इंडिविजुअल गेट्स द लिबर्टी. नाउ दिस आइडिया ऑफ जस्टिस, लिबर्टी, इक्वेलिटी एंड फ्रेटर्निटी आर इंटर रिलेटेड विद ईच अदर. सो इफ द स्टेट इज जस्ट, every individual, every community will enjoy their liberties. कि state just है, तो state ये ensure कर सकती है कि जो constitutionally protected liberties हैं, constitutionally given liberties हैं, वो constitutionally protected liberties, वो constitutionally given liberties हर आदमी enjoy कर पाए, हर आदमी enjoy कर पाए, right? तो अगर हर आदमी, हर कम्युनिटी लिबर्टी एंजॉय कर पा रही है, हर आदमी, हर कम्युनिटी लिबर्टी एंजॉय कर पा रही है, दैट मींस देयर इज एग्जिस्टेंस ऑफ इक्वालिटी. जस्टिस है तो लिबर्टी एंजॉय हो रही है, लिबर्टी एंजॉय हो रही है तो सब इक्वली ट्रीट कर रही है. द स्टेट इज ट्रीटिंग एवरीवन इक्वली. इन द आईज ऑफ स्टेट एवरीवन इज इक्वल, इररिस्पेक्टिव ऑफ सिविक, इररिस्पेक्टिव ऑफ इकोनॉमिक एंड इररिस्पेक्टिव ऑफ द पॉलिटिकल डोमेन. स्टेट सबको इक्वली ट्राई कर रही है, स्टेट ये चेक कर रही है कि किसी को भी, किसी भी प्रकार की इनइक्वालिटी ना फेस करनी पड़े, किसी को भी किसी भी प्रकार की इनइक्वालिटी ना फेस करनी पड़े. तो स्टेट उन इनइक्वालिटीज को रिमूव करने की कोशिश कर रही है, उन रोड ब्लॉक्स को रिमूव करने की कोशिश कर रही है, दैट इफ देयर इज जस्टिस देन देयर इज लिबर्टी देन देयर इज इक्वालिटी. And ultimately, if all these things are ensured, then there is fraternity, that is brotherhood. Then there is fraternity, that is brotherhood. Right? Then there is fraternity, that is brotherhood, that is universal brotherhood. So, ये चार objectives हैं जो हमारी state, हमारा constitution achieve करने की बात कर. अब जब preamble के ऊपर चर्चा हुई, तो Supreme Court के सामने ये मुद्दा आया that whether preamble is a part of the Indian Constitution or not. So in 1973, the Supreme Court in Kesavananda Bharati case stated that preamble is a part of the Indian Constitution. Right? Preamble is a part of Indian Constitution. Usse pehle Beruberi case mein,
उससे पहले बेरोबेरी केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया था दैट प्रीएम्बल इज नॉट द पार्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्दो इट इज द की टू द माइंड्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स। की सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर आपको कभी भी किसी चीज में एम्बिग्विटी होती है, किसी चीज में सोचना पड़ता है कि संविधान कहना क्या चाहता है, देन यू कैन फॉल बैक ऑन द प्रीएम्बल टू अंडरस्टैंड, बट स्टिल द सुप्रीम कोर्ट स्टेटेड इज नॉट द पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। बट अल्टीमेटली इन केशवानंद भारती केस द सुप्रीम कोर्ट स्टेटेड दैट प्रीएम्बल इज द पार्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, राइट, प्रीएम्बल इज द पार्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, सो ये बेसिक आइडिया है आपका प्रीएम्बल का, राइट। सो पीसीएस ने, पीपीएससी ने सवाल पूछा था 15 मार्क्स में दैट प्रीएम्बल इज द की टू द ओपन माइंड्स ऑफ द की टू ओपन द माइंड्स ऑफ द मेकर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डिस्कस टू व्हाट एक्सटेंड द स्पिरिट ऑफ प्रीएम्बल प्रिवेल्स इन प्रैक्टिस। कि ये बोल रहे हैं कि जो प्रीएम्बल है ये सुप्रीम कोर्ट की स्टेटमेंट को ही लिख रहे हैं कि जो प्रीएम्बल इट इज द की टू द माइंड्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स, राइट, एंड देन इट एक्सप्लेन्स दैट डिस्कस टू व्हाट एक्सटेंड द स्पिरिट ऑफ प्रीएम्बल प्रिवेल्स। नाउ व्हेन वी हैव टू एक्सप्लेन द स्पिरिट ऑफ प्रीएम्बल दैट वेदर इट प्रिवेल्स ऑर नॉट, then we have to again fall back on these five principles and these four objectives, that whether these five principles or those four objectives are being implemented or practiced properly or not. Kyunki spirit of preamble is the spirit of the constitution and these five values and these four objectives are the spirit of the preamble, right? So I hope you have understood this, what we are trying to explain. Thank you very much. Stay tuned for the more updates. All the best and be safe.